देखो गहरा पानी का सारा डालना, ये देखो सारा कचरा डाल दिया। ये कपड़े धो रहे हैं, देखिए कैसे क्या डाल दिए कपड़ों में। इतनी आराम से निकाले, ईंटें वहाँ से दे रहे अपने मालिक को गाने के लिए। तो अब ये देखें, ये उठा कर लगा रही है, इसने मिट्टी वहाँ भी फेंकनी थी, मालिक के मुँह पर फेंक दी। देखो मालिक दोनों आ रहे हैं वैसे, तो इसने पूरा क्या गीत होने का ऐसे खड़ी था देख